अपन चंगेरा में आ गए वीडियो बनाने। यहाँ के कोमल भाई और हंसू भाई की शूट चल रही है और आपको दिखाऊंगा मैं लास्ट तक के। तो गाइस मेरे वीडियो में बने रहिए क्योंकि यहाँ पे शूटिंग चालू है दोनों की कर रहे शूटिंग। चंगेरा में अवेलेबल है गाइस, जंगल है, सब है, आप आइए और अब मेरे ब्लॉग में बने रहिए। आपको दिखाते जाऊंगा मैं कि कैसे ये दोनों शूटिंग करते हैं। गाइस आपको माफ़ी चाहूँगा कि ये दोनों बोलते हैं तो, क्योंकि गाइस मैं भी इधर ब्लॉग बना रहा हूँ। देखो गाइस आपको बता रहे हैं और इनको कोमल भाई को बता रहे हैं कैसे बना रहे हैं। तो बस देखो गाइस लास्ट तक के। तो गाइस आपको वीडियो पसंद आएंगे तो लाइक कर दो, सब्सक्राइब कर दो, बाय।